गुड मॉर्निंग गाइस फ्रॉम जॉस्टल लोनावला। एंड ये देखिए, ये सुबह के नज़ारे हैं। ये इनका सिटिंग एरिया है। वैसे तो अंदर भी है, लेकिन बाहर का सिटिंग एरिया बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव और कूल है बिकॉज ये झूले जैसे हैं। सो इट्स दे आर वेरी कूल। एंड मुझे ऐसा लगा क्योंकि ये बहुत ही अच्छा ऐसे आइडिया है। ये एक रेस्टोरेंट में भी मैंने ऐसे ही देखा था, सीट बनाई थी उन्होंने झूले वाली। एंड सी दिस इज ऑसम राइट। इन्हीं नज़ारों के लिए मैं आई थी जॉस्टल। सो ये मुझे देखने को मिल रहा है, ये सुबह का नज़ारा है। लेट मी शो यू फ्रॉम अदर साइड। सी लोनावला। आप लोग बहुत बार लोनावला आए होंगे जो मुंबई या महाराष्ट्र में रहते हैं, बट ये नज़ारे थोड़े